क्या एक कोडीन कफ सिरप केस ने पूरे न्यायिक तंत्र को हिला दिया है? क्या इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इसे आज न्यायिक इतिहास का काला दिन बताया है? और आखिर ऐसा क्या हुआ कि इस मामले की चर्चा पूरे देश में हो रही है? आइए जानते हैं पूरा मामला। दरअसल इलाहाबाद हाईकोर्ट में कोडीन कफ सिरप से जुड़े एक मामले की सुनवाई के दौरान कोर्ट ने बेहद गंभीर टिप्पणी की। कोर्ट ने कहा कि इस केस में ऐसी घटनाएं सामने आई हैं जिन्होंने न्यायपालिका की निष्पक्षता और विश्वसनीयता पर सवाल खड़े कर दिए हैं। कोर्ट के अनुसार इस मामले में एक जज तक पहुंचने की कोशिश की गई ताकि केस के परिणाम को प्रभावित किया जा सके। इतना ही नहीं, जब मामला विवादों में आया तो कोडीन कफ सिरप केस से खुद को अलग कर लिया गया, जिससे पूरे घटनाक्रम पर और सवाल उठने लगे। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने साफ कहा कि अगर न्यायपालिका पर किसी भी तरह का बाहरी प्रभाव डालने की कोशिश होती है तो ये केवल एक केस का नहीं बल्कि पूरे न्यायिक तंत्र का मामला बन जाता है। इसी कारण कोर्ट ने इसे आज न्यायिक इतिहास का काला दिन बताया। कोर्ट ने यह भी स्पष्ट किया कि न्यायपालिका की सबसे बड़ी ताकत जनता का भरोसा है और यदि उस भरोसे को कमजोर करने की कोशिश होगी तो कानून के अनुसार सख्त कार्रवाई जरूरी है। अब इस मामले पर सभी की नजर है कि जांच में आगे क्या तथ्य सामने आते हैं और क्या इस पूरे प्रकरण में जिम्मेदार लोगों पर कड़ी कार्रवाई होगी। आपकी क्या राय है? क्या न्यायपालिका को प्रभावित करने की कोशिश करने वालों के खिलाफ और सख्त कानून होने चाहिए? कमेंट करके अपनी राय जरूर बताइए।